दुनिया का इकलौता परिंदा जो जमीन पर पैर नहीं रखता। इस धरती पर कई तरह के जानवर पाए जाते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं ऐसा कौन सा परिंदा है जो जमीन पर पैर नहीं रखता? कमेंट करके जरूर बताइएगा। अरे टेंशन नहीं लेने का, अपुन है ना। ये है हरियल बर्ड। हरियल दुनिया का एक ऐसा परिंदा है जो जमीन पर कभी पैर नहीं रखता। ये परिंदे अपना घोंसले घने जंगलों की ऊंचाई में बनाते हैं। ये दिखने में बिल्कुल कबूतर की तरह होता है, हालांकि इसका रंग स्लेटी या हरा होता है। इस परिंदे की चोंच काफी मोटी और मजबूत होती है।